तो हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि देख रहे हैं कि ये ग्राइंडर मशीन में हम लोग चेक करते हैं इंस्पेक्शन हुआ है कि नहीं, और गार्ड रेल दिया है कि नहीं, टैग लगा है कि नहीं, प्रॉपर तरीके से इसका वायर सही है कि नहीं, और 3 पिन प्लग यूज हो रहा है या नहीं, ये सब हम लोग ग्राइंडर मशीन में चेक करते हैं। तो 3 पिन प्लग रहना चाहिए, इसका आरपीएम अच्छा तरीके से प्रॉपर तरीके से वर्क करना चाहिए, और इसमें कोई डिफ़ॉल्ट नहीं होना चाहिए। ये है, ये स्विच में कोई ख़राबी नहीं होना चाहिए। और इसको हम चला कर देखते हैं। ओके गाइस, तो आज आइए हम चला के इसको चेक करते हैं सही प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो ये